नमस्ते, डाइट योगा और आयुर्वेदा चैनल में मैं डॉक्टर तारा आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको सर्दी, जुकाम और खांसी के लिए घरेलू उपचार के बारे में बताऊंगी। नॉर्मली खांसी आपके गले के कफ और अन्य परेशानियों को दूर करने में मदद करती है, लेकिन एलर्जी, वायरल संक्रमण और जीवाणु के संक्रमण के कारण लगातार खांसी भी हो सकती है। कभी कभी खांसी फेफड़ों से संबंधित न होकर GERD के कारण भी हो सकती है। GERD के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो शेयर किया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप दवाइयों से सर्दी, एलर्जी और साइनस के संक्रमण के कारण खांसी का इलाज कर सकते हैं, लेकिन बैक्टीरियल इन्फेक्शन में आपको एंटीबायोटिक दवाइयाँ भी लेनी पड़ेगी। अगर सर्दी, खांसी और जुकाम के शुरुआती लक्षण में घरेलू उपचार किए जाए तो वो जल्दी ठीक होती है। उसके अलावा आप मेडिसिन के साथ भी कुछ घरेलू उपचार कर सकते हैं। शहद गले की खराश के लिए सबसे बेहतर है। वो डेक्स्ट्रोमेथर्फन वाली दवाई जो खांसी को कम करती है, उससे भी बेहतर तरीके से खांसी को दूर करता है। हर्बल चाय या गर्म पानी और नींबू के साथ 2 चम्मच शहद मिलाकर आप ले सकते हैं। शहद सूदिंग करता है, जबकि नींबू कंजेशन को दूर करने में मदद करता है। शहद को आप चम्मच से खा सकते हैं या नाश्ते के लिए ब्रेड पर भी लगा सकते हैं, लेकिन याद रखिए 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद मत दे। शहद को अलग अलग तरीके से अलग अलग चीजों में इस्तेमाल कर सकते हैं। दक्षिण भारत में शहद में पीसा हुआ अदरक और काली मिर्च का पाउडर मिलाकर खाया जाता है। कांच की जार में शहद और कटा हुआ या साबुत सैलोट्स भरे, उसे सूखने के लिए कुछ देर तक बैठने दीजिए। फिर दिन में 3 से 4 बार यह शहद खाइए। कुछ लोग प्याज के साथ भी खाते हैं। खांसी और सर्दी से लड़ने के लिए मूली, जलकुंभी और शहद को मिक्स करके 1 चम्मच लीजिए। आधा चम्मच शहद में कुछ बूंदे नींबू और 1 चुटकी दालचीनी मिलाकर यह सिरप दिन में 2 बार पीने से खांसी और सर्दी ठीक हो जाती है। अदरक एंटी इंफ्लेमेटरी रोगाणुरोधी गुण के कारण सूखी और अस्थमेटिक कफ, दमा को कम करने के लिए मदद करता है। उसके अलावा वो मतली और दर्द में भी आराम देता है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण है जो वायुमार्ग की झिल्लियों को आराम देता है और खांसी को कम करता है। 1 कप गर्म पानी में 20 से 40 ग्राम ताजा अदरक की स्लाइस मिलाकर अदरक की चाय आप पी सकते हैं। आप उसमें नींबू का रस और शहद भी डाल सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों को अदरक की चाय से पेट खराब या सीने में जलन भी हो सकती है। पाइनएप्पल में ब्रोमेलिन नाम का एंजाइम होता है जो सबसे ज्यादा उसके अंदर के हिस्से में होता है। ब्रोमेलिन एंटी इंफ्लेमेटरी होने के साथ साथ उसमें म्यूकोलाइटिक गुण भी है, जिसका मतलब वो बलगम को तोड़कर बाहर निकालता है। गले में बलगम को कम करने के लिए और खांसी में आराम देने के लिए कुछ लोग रोजाना अनानास का रस पीते हैं, लेकिन लक्षणों से आराम के लिए अनानास के जूस में पर्याप्त ब्रोमेलिन नहीं होता। ब्रोमेलिन के सप्लीमेंट भी मार्केट में मौजूद है जो ज्यादा फायदेमंद है, लेकिन कोई भी दवाई लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिए। पुदीने की पत्तियां अपने उपचारिक गुणों के लिए जानी जाती है। पुदीने में मौजूद मेंथोल गले को आराम देता है और डीकंजेस्टेंट के रूप में काम करके बलगम तोड़ने में मदद करता है। पिपरमिंट टी पीने से या स्टीम बाथ से पिपरमिंट बाष्प को अंदर लेने से फायदा होता है। स्टीम बाथ बनाने के लिए आपको गर्म पानी में 3 से 4 बूंद पिपरमिंट ऑयल डालना है। सिर को कवर करके पानी के ऊपर गहरी सांस लीजिए। हल्दी में करक्यूमिन होता है जो एंटीवायरल, जीवाणुरोधी और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है। हल्दी का इस्तेमाल आयुर्वेदिक चिकित्सा में हल्के गठिया और सांस की बीमारी के इलाज के लिए किया जाता है। हल्दी की चाय और हल्दी की कैप्सूल भी आप ले सकते हैं। हल्दी और दूध को मिक्स करके आप खांसी और जुकाम में ले सकते हैं। गरम हल्दी वाला दूध ज्यादा फायदा करेगा। उसके अलावा अदरक को छोटे टुकड़ों में काटकर नमक के साथ खाने से सर्दी, खांसी और गले की खराश में फायदा होगा। अगर सीने में कफ जमा है तो पानी में काली मिर्च, जीरा और गुड़ को डालकर उबालिए। उसके गर्म पीने से कफ में आराम मिलेगा। एंटी माइक्रोबियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों के कारण तुलसी सूखी और गीली खांसी, सर्दी और गले की खराश में इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी के पत्तों को रोजाना खाने से रोग प्रतिरक्षा बढ़ती है। 1 कप उबलते पानी में चाय की पत्तियों के साथ थोड़ी तुलसी की पत्तियां डालकर उसको 5 से 10 मिनट तक उबालें। तुलसी की चाय सर्दी और खांसी के लिए फायदेमंद है। चिकन सूप, कच्चे लहसुन से बना पेय या सिर्फ कच्चा लहसुन, अलग अलग तरीके से सर्दी में लहसुन का इस्तेमाल किया जाता है। लहसुन में ठंड से लड़ने वाला एलिसिन है जो जीवाणुरोधी और एंटी फंगल है। सर्दी, खांसी और जुकाम के अलावा भी लहसुन का इस्तेमाल
इस्तेमाल कई बीमारियों में किया जाता है, जिसके लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो शेयर किया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। खांसी में लहसुन और शहद आप ले सकते हैं। 4 बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां लेकर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाइए। उसको रात भर रहने दीजिए। दिन में 2 बार 1-1 चम्मच लेने से खांसी में फायदा होगा। मेक्सिको में नींबू की चाय की तरह एक गर्म पेय तैयार किया जाता है, जिसमें बहुत सारा प्याज और ज्यादा मात्रा में लहसुन मिलाया जाता है। उसका स्वाद अच्छा नहीं होता, लेकिन इन्फेक्शन को कम करने के लिए मदद करता है। 1 कप में 1 चम्मच ताजी पीसी हुई काली मिर्च डालिए। उसमें 2 बड़े चम्मच शहद और उबलता पानी मिलाइए। उसे 15 मिनट तक ढककर रख दीजिए। उसे छानकर घुट-घुट कर पिए। काली मिर्च, ब्लैक पेपर ब्लड सर्कुलेशन और म्यूकस की फ्लो को प्रोत्साहित करने में मदद करता है। शहद प्राकृतिक कफ सप्रेसेंट और एंटीबायोटिक है। यह चाय पीने से खांसी दूर होती है। आप 7 से 8 तुलसी के पत्ते, अदरक का एक छोटा टुकड़ा, लहसुन की कुछ कलियां, 1 छोटा चम्मच अजवाइन, 1 छोटी चम्मच मेथी, सूखी या ताजा हल्दी और 4 से 5 काली मिर्च को 1 लीटर पानी में उबालकर उसे आधा कर दीजिए। यह पानी सुबह पीने से सर्दी, खांसी और जुकाम में फायदा होगा। इन सारी चीजों को अलग अलग तरीके से खाने से या खाने में मिलाने से सर्दी, खांसी और जुकाम में जरूर फायदा होगा। हेल्थ के लिए उपयोगी इन वीडियोस को जरूर देखिए। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करके डाइट, योगा और आयुर्वेदा चैनल को सपोर्ट कीजिए। अपनी हेल्थ रिलेटेड समस्या कमेंट बॉक्स में बताइए। नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू, टेक केयर।